तो आज देखिए हमारे पास एक गिम्बल आया रिपेयर करने के लिए। गिम्बल का बैटरी बैकअप नहीं दे रहा है, तो इस चीज़ को आज हम बैटरी एक्सचेंज करेंगे। ये रहा डिजिटेक का गिम्बल, इसका बैटरी बैकअप सही नहीं दे रहा है, तुरंत बैटरी इसका लो हो जा रहा है। आज हम इसको बैटरी चेंज करेंगे। होता है इसको यहाँ पर नोट रहता है, फिर इसको आहिस्ते से इसको पुश करके निकालना होता है। ब्लेड नहीं था तो हम इसी सुई से की मदद से उखाड़ रहे हैं। आराम आराम से इसको उखाड़ना होता, ना कि इसके आ जाए। इसको हम फेंकेंगे नहीं, इसको फिर ग्लू की मदद से इसको फिर चिपका देंगे। हम सिस्टम की मदद से हम खोल रहे हैं इसको। इसमें 3 स्क्रू होता है, इसको सही से खोलना पड़ता है। ये सामान बड़ी महंगा, थोड़ा सा ये डिस्टर्ब कर रहा है इसको खोलने में। इसको आराम आराम से खोलना है। ये इस सेंटर से जस्ट 1 इंच बगल में इसका लॉक रहता है। यहाँ पे ये लॉक है इसके बगल में, अब बस दूसरे अपोजिट साइड भी यहीं पर लॉक रहता है। इसको आराम से खोलना है। ये देखिए खुल गया। ये देखिए इसका यहाँ फोल्डिंग रहता है, ये यहाँ पर इसको हम रख देते हैं। इसको बैटरी को हम रिप्लेस करेंगे। ये देखिए इसका बैटरी है, 3.7 वोल्ट का बैटरी है इसका, 4000 mAh का बैटरी है। ये देख सकते हैं इसमें। इसको हम देखिए खोल के इसको रिप्लेस करते हैं। ये देखिए इसमें लिथियम आयन बैटरी रहता है। ये देखिए 2000 mAh की बैटरी है ये। इसमें देखिए इसमें ये पैरेलल में इसका कनेक्शन रहता है। देखिए ये प्लेन वाला इसका निगेटिव टर्मिनल रहता है और इसका ये उभरा हुआ रहता है वो पॉजिटिव टर्मिनल रहता है। चलिए हम इसको रिप्लेस करते हैं। ये देखिए हम इसमें से ये निकाले थे, ये 2000 mAh की बैटरी है, इसमें हम इसमें लगा रहे हैं। ये देखिए 3000 mAh की बैटरी हम लगा रहे हैं इसमें। ये देखिए इसमें 3000 mAh की बैटरी लगा रहे हैं हम। ये देखिए इसमें 3.7 वोल्ट बैटरी है, 3000 mAh की बैटरी है ये। और देखिए 6000 mAh की बैटरी हुआ इसमें। इसका बैटरी बैकअप बढ़ जाएगा। ये देखिए इसमें फुल लिखा हुआ है, देखिए 3000 mAh बैटरी। ये देखिए यहाँ लिखा हुआ है निगेटिव, ये है पॉजिटिव। निगेटिव निगेटिव में, पॉजिटिव पॉजिटिव में लगाएंगे। देखिए यहाँ सोल्डिंग करने के लिए इसमें हल्का सा रंगा लगा देते हैं ताकि एकदम तुरंत से सोल्डिंग पकड़ ले। नहीं तो रंगा नहीं लगाएंगे तो जल्दी से सोल्डिंग पकड़ेगा नहीं। देखिए ये रहा हमारा निगेटिव के साथ। इसको उखाड़ कर देख लेंगे उखड़ता है कि नहीं। दूसरा रहा हमारा ये। ये देखिए इसमें हम टेप लगा देंगे ताकि ये सेफ रहे। इसमें हम टेप लगा दे रहे हैं। इस तरह से इसको हम पूरा सील कर देंगे ताकि कभी शॉर्ट सर्किट ना हो। इसको अच्छी तरह से टेप लगाएंगे ताकि जैसा था वैसा ही लगे ये देखने में।